त्यागी एंड वेलकम टू माय चैनल सेल्फ स्टडी लवर। सो गाइस, आज हम जनरल नॉलेज में फ्लाइटलेस बर्ड्स के बारे में जानेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट वन इज ऑस्ट्रिच, फास्टेस्ट रनिंग बर्ड। ऑस्ट्रिच वर्ल्ड की फास्टेस्ट रनिंग बर्ड है एंड ये 70 किलोमीटर पर आवर रन कर सकती है एंड ये अफ्रीका में पाई जाती है। ये एक ओमनिवोरस बर्ड है। ओके, so now move to the next one, that is emu, second largest flightless bird। ये वर्ल्ड की सेकंड लार्जेस्ट लिविंग बर्ड है हाइट से। ओके, एंड ये अफ्रीका में पाई जाती है। ओके, मूव टू द नेक्स्ट वन, दैट इज कैसोवरी, ब्लू हैट बर्ड। जो कैसोवरी बर्ड है, इसका जो हैट होता है ना, वो ब्लू कलर का होता है। ओके, एंड आप देख सकते हैं यहाँ पे इसके हेड के ऊपर ही कुछ है लाइक हेलमेट, इसको इसके हेड को प्रोटेक्ट करके रखता है। ओके, ये बॉनी हेलमेट की तरह होता है ये, जो इसके हेड को प्रोटेक्ट करके रखता है। एंड जो कैसोवरी बर्ड है, ये बर्ड थर्ड टॉलेस्ट एंड सेकंड हैवीएस्ट लिविंग बर्ड है एंड ये ओमनिवोरस बर्ड है। ओके, सो नेक्स्ट वन इज कीवी। कीवी ये एक बर्ड है, फ्लाइटलेस बर्ड है। जो अब ये कीवी जो बर्ड है ना, वो एक माओरी बर्ड है एंड ये रिफर करता है मेल बर्ड के लिए। ओके, ये वर्ड मेल बर्ड के लिए यूज़ किया जाने वाला एक वर्ड है। ओके, एंड ये जो कीवी बर्ड है, ये न्यूजीलैंड में पाई जाती है। ओके, एंड ये ओमनिवोरस बर्ड है, राइट। सो नाउ मूव टू द नेक्स्ट वन, दैट इज डोडो। डोडो एक एक्सटिंक्ट फ्लाइटलेस बर्ड है। अब ये एक्सटिंक्ट जो वर्ड है, इसका मीनिंग क्या है, राइट। जो एक्सटिंक्ट वर्ड है, इसका मीनिंग है वो एनिमल, वो बर्ड्स जो अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं, उनकी एक भी स्पीसीज अब इस दुनिया में नहीं है, वो एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, वो अब इस दुनिया में वापस कभी आ ही नहीं सकते, लाइक डायनासोर्स। ओके, एंड ऐसी है डोडो। डोडो, अब मैं आपको इसके बारे में बताती हूँ। ये तो एक्सटिंक्ट फ्लाइटलेस बर्ड है, बट ये मॉरिशस में पाई जाती थी। अभी मॉरिशस क्या है? मॉरिशस एक आइलैंड है इंडियन ओशन में एंड जो डोडो थी, वो एक ओमनिवोरस बर्ड थी। ओके, so now move to the next one, that is penguin। penguin सबकी फेवरेट होती है, सबकी फेवरेट बर्ड है। ओके, एंड ये एक्वाटिक फ्लाइटलेस बर्ड है एंड इनकी जो बैक होती है वो ब्लैक कलर में होती है एंड उनकी जो ब्रेस्ट होती है वो वाइट कलर में होती है। ओके, एंड अब मैं आपको इसके बारे में थोड़ा और बताती हूँ। ये सदर्न हेमिस्फीयर में पाई जाती है एंड ये कार्निवोरस बर्ड होती हैं। ओके, सो नाउ move to the next one, that is रिहा, थ्री डॉटेड फीट बर्ड। ये इस टाइप की बर्ड है जिसके जो फीट होते हैं वो थ्री डॉटेड होते हैं। ओके, ये ऐसी बर्ड है और सारी बर्ड्स की टू डॉटेड फीट होती है। ओके, सारी बर्ड्स टू डॉटेड फीट बर्ड होती है, बट रिहा बर्ड थ्री डॉटेड फीट बर्ड होती है एंड ये साउथ अमेरिका में पाई जाती है। एंड ये ऐसी फ्लाइटलेस बर्ड है जिसका स्टीर्नम बोन नहीं है, जिसमें स्टीर्नम बोन नहीं है एंड ये एक ओमनिवोरस बर्ड है। ओके, एंड द लास्ट वन इज मोआ, लार्जेस्ट टेरेस्ट्रियल बर्ड। मोआ बर्ड लार्जेस्ट टेरेस्ट्रियल बर्ड थी एंड ये अब एक्सटिंक्ट हो चुकी है। ओके, एंड ये न्यूजीलैंड में पाई जाती थी एंड इसकी जो टू लार्जेस्ट स्पीसीज थी वो हैं डायनोरिनिस रोबस्टस एंड डायनोरिस। ओके, क्या कौन कौन सी थी? डायनोरिनिस, रोबस्टस एंड डायनोरिस। ओके, सो फ्रेंड्स, दिस इज द एंड ऑफ दिस वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो एंड please hit the like button, subscribe my channel and don't forget to press the bell icon for the notification of my new videos, and God bless you all.